टिकट नहीं लेनी चाहिए यार। चलो भाई चलो, इसका लाखों बहुत सारे। और इस समय हम लोग जो है लाख बहुत सी पक्षी विहार के अंदर पहुंचने वाले हैं। और ये सामने जो है ये शायद टिकट घर है, और यहाँ पे पहले हम लोग टिकट लेते हैं, देखते हैं कितने की टिकट है। मोटरसाइकिल अंदर रहेगी तो कितना है? 20 रुपए मोटरसाइकिल अंदर थोड़ी नहीं रहेगी, आ गई इसके लग गए। तो दोस्तों फाइनली हम लोग आज जो है पहली बार लाख बहुत सी पक्षी विहार में घूमने के लिए जा रहे हैं। ये पीछे आप लोगों ने देख लिया होगा, मेरे साथ ये आदर्श द्विवेदी हैं और इनसे आप पहले भी मिल चुके होंगे। अगर नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक दे देंगे हम उस वीडियो का। ये पक्षी विहार जो है बेला से मुश्किल से 10 किलोमीटर दूरी होगी, और फिर भी हम लोग आज पहली बार आ रहे हैं इस पे, समझ लो। ये होता है कि जो चीज पास में होती है उस चीज की वैल्यू नहीं होती।